हाँ जी दोस्तों, तो हम आ गए हैं तिलहाड़ कुंड के पोखरे में। पोखरे नहीं, नदी में। ओ भाई बच गया। ओ भाई अबे मोबाइल बंद कर रहे। ओ भाई साहब मतलब नदी समूह का पानी पड़ेगा। हाँ तो वरना गांव के 5 निवासी यहाँ पे आए हुए हैं। शशि कुमार आनंद पटेल, नाम बोला था अंकुर पटेल, अंकुर पटेल, बेजू पटेल, ये पटेल और एंड ब्रिलियंट माइंडेड सूरज कुमार। पटेल थोड़ा वीडियो बनाओ।